वेलकम टू टेल नाउ। आइए जानते हैं इंडिया की टॉप न्यूज के बारे में। गुजरात के सोमनाथ मंदिर में स्वाभिमान पर्व पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भाषण दिया, जिसमें उन्होंने मंदिर के इतिहास, उसकी पुनर्निर्माण यात्रा और भारत के सांस्कृतिक प्रतीकों पर अपने विचार रखे। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि सोमनाथ मंदिर केवल एक पूजा का स्थान नहीं, बल्कि भारत की आत्मा, शक्ति और दृढ़ता के प्रतीक है। उन्होंने बताया कि सोमनाथ पर महमूद गजनी से लेकर औरंगजेब तक कई हमले हुए हैं, लेकिन हर बार मंदिर का पुनर्निर्माण हुआ है। मोदी ने याद दिलाया कि 1026 में महमूद गजनी ने पहली बार मंदिर पर हमला किया था और उसके बाद भी कई आक्रमणों के बाद भी ये मंदिर आज भी समुद्र के किनारे अपनी श्रद्धा और अस्तित्व के साथ खड़ा है। प्रधानमंत्री ने मंदिर की यात्रा को विजय और पुनर्निर्माण का गौरव गाथा बताया। उन्होंने कहा कि सोमनाथ का इतिहास मात्र विध्वंस और पराजय का नहीं है, बल्कि हर बार लोग और शासक इसे फिर से खड़ा करने में जुटे रहे हैं। उन्होंने आस्था, दृढ़ शक्ति और संस्कृति की निरंतरता को गौरवशाली बताया, जिसने मंदिर को समय की कसौटी पर मजबूती से खड़ा रखा है। पीएम मोदी ने कहा, इतिहास में सोमनाथ का नाम केवल एक धार्मिक स्थल के रूप में नहीं रहा है, बल्कि ये भारत की संस्कृति, आत्मगौरव और संघर्ष की कहानी भी रहा है। उन्होंने कहा कि आक्रमणकारी समय के इतिहास में सिमट गए, लेकिन मंदिर और उसकी परंपराएं आज भी सजीव हैं। उनका मानना है कि सोमनाथ का हर पुनर्निर्माण दर्शाता है कि भारतीयों में आस्था और धैर्य दोनों की ही अटूट रूप से भरे हुए हैं। उन्होंने कहा कि सोमनाथ का इतिहास सिर्फ पुराने समय तक सीमित नहीं है, ये उन पीढ़ियों के बलिदान, संघर्ष और विश्वास को दर्शाता है, जिन्होंने हर बार मंदिर को बचाया और पुनर्जीवित किया है। उन्होंने कहा कि हमें सीख मिलती है कि विश्व की किसी भी चुनौती को भारत की आस्था और संस्कृति की ताकत से कुचलना संभव नहीं है। प्रधानमंत्री ने इस ऐतिहासिक यात्रा को आज के भारत की वैश्विक स्थिति और राष्ट्रीय आत्मगौरव से जोड़ा। उन्होंने कहा कि सोमनाथ की ध्वजा आज भी संदेश देती है कि भारत की संस्कृति, आत्मिक शक्ति और समय की कसौटी पर अटूट है। ये थी आज की देश की कुछ खास खबरें। वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। थैंक यू फॉर वॉचिंग टिल नाउ।